ये विनेगर है, सिरका मतलब इसको कह सकते हैं, ये बेकिंग सोडा, और ये हम लोगों ने टेम्परेरी वॉल्केनो लिया है, ये लिक्विड, और ये वॉशिंग अप लिक्विड मतलब इसमें साबुन का और उसका पेस्ट है, चाहे समझ लीजिए। और ये है रेड फूड लिक्विड, इसको आप लिक्विड की फॉर्म में भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने इसको ऐसे लिया है। आप पहले हम लोग बेकिंग सोडा डालेंगे, आप कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं जैसा आपका मन। फिर हम लोग इसमें हम लोग फिर वो डालेंगे, हम लोग इसमें फिर ये डालेंगे थोड़ा सा, जैसे इसमें रेड कलर आ जाए, बस इतना डालेंगे। उसके बाद हम लोग इसको फ्लूइड बनाने के लिए पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद इसको हल्का सा हम लोग वॉशिंग अप सोडा डालेंगे। हम लोग विनेगर लेंगे और उसको हम लोग इसमें डालेंगे, और फिर आप देखिएगा क्या होगा। ये देखिए वोल्केनो इरप्ट हो रहा है। आप इसको ज़्यादा मात्रा में भी डाल सकते हैं। ये देखिए। थैंक यू। ये हमारी वीडियो है, आप इसे लाइक करें और सब्सक्राइब करें। आप इसे यूट्यूब में कभी भी देख सकते हैं।